और कुछ हमारे देश के नेता अगर ये सब सब्जी बेचते तो कैसे बेचते हैं। सबसे पहले देखिए आ जाते हैं गुलशन गुरवर जी। गुलशन गुरवर जी, बैड मैन, अरे मेरा नाम गुलशन गुरवर है और भाई मैं यहाँ पर सब्जी बेच रहा हूँ गन्ना चूस के। अरे जिसको लेना है आइए, कम दाम में सब्जी उठाइए गन्ना चूस के। अब आ जाते हैं जोनी लीवर जी। अरे बाबा मेरे छोटे छोटे बच्चे बाबा, एक का नाम है राजू जो खाते काजू। बाबा ये देखो बाबा लौकी है बाबा, मेरी पत्नी से बहुत अच्छी खाती है बाबा। और हमारे आ जाते हैं बहुत ही अच्छे माने जाने लालू यादव जी। अरे पगला कहना बैठ, मारेंगे लोल पे चढ़ जाओगे पुल पे। अरे नाम है लालू यादव। अब देखो लालू इधर आलू बेच रहा है, पगला गए हो। बट हमारे प्रधानमंत्री जी माननीय श्री नरेंद्र मोदी जी, मेरे प्यारे देशवासियों, आप सभी के लिए हरा सब्जी आप खाइए, आपका पेट खराब नहीं होगा क्योंकि आप लोग बहुत गरम खाते हैं। हमारे उत्तर प्रदेश के बहुत ही अच्छे मुख्यमंत्री जी जिनका नाम बुलडोजर बाबा है। देखिए पूरे उत्तर प्रदेश में अगर कहीं अच्छी हरी सब्जी मिलती है तो भाइयों बहनों दिलदार नगर मंडी में मिलती है। अच्छा लगे तो ताली एक बार बजा दीजिए।